अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब दोस्त कैसे हैं? ठीक ठाक होंगे। ये हमारे पास गाड़ी आई है, 2018 मॉडल है, 1.3 है, ठीक है। 2NZ 1NZ जो इंजन होता है वो है। कस्टमर का ये कहना है कि गाड़ी मैंने खड़ी की है, गाड़ी खड़ी करने के बाद रात को खड़ी की और सुबह गाड़ी स्टार्ट की है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो हमारे पास गाड़ी रिकवरी के अंदर आई है और उसके बाद हमने जो है इसको सबसे पहले स्कैनर लगाया तो स्कैनर के अंदर कोड आ रहा है B2799 इंजन एमुलाइज़र सिस्टम। इंजन एमुलाइज़र का ये कोड आ रहा है, ठीक है। और गाड़ी सलप लगाते हैं, सलप ले रही है लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही क्योंकि एमुलाइज़र का कोड आ रहा है। जिस वक्त तक इसके इंजेक्टर के अंदर पल्स नहीं जाएंगे तो उस वक्त तक गाड़ी स्टार्ट नहीं हो गई। तो इसके इंजेक्टर के अंदर पल्स जिस वक्त तक एमुलाइज़र का कोड क्लियर नहीं होगा उस वक्त तक कंप्यूटर जो है पल्स नहीं देगा। जब पल्स नहीं देगा तो फ्यूल इंजेक्ट नहीं होगा, फ्यूल इंजेक्ट होगा तो फिर गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होगी। तो पल्स ना होने की वजह से ये एमुलाइज़र का कोड आ रहा है। जब एमुलाइज़र का कोड क्लियर होगा तो हमारी जो है गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। अब 1 बाई 1 रिपेयर मैनुअल के ऊपर चेक करेंगे इस DTC के मुताबिक आया कि वो क्या क्या चीज़ें कह रहा है। जो जो चीज़ें कहेगा उसके मुताबिक इसकी चीज़ें हम चेक करेंगे तो फिर उसके बाद जो है हमारा मसला हल होगा। और गाड़ी लाक अनलॉक कर रही है, ये देखें, ठीक है। और गाड़ी की अपनी ही चाबी है, दूसरी भी चाबी नहीं है। ये लाइट ब्लिंक कर रही है सामने एमुलाइज़र वाली, और ये मैं चाबी लगा रहा हूँ, लगाइए और लाइट ब्लिंक ख़त्म कर दिया, ठीक है। तो ये 3 जो चीज़ें हैं ये भी हमने चेक करनी है। तो अब सबसे पहले के मुताबिक रिपेयर मैनुअल चेक करेंगे, उसके बाद ये इसके ऊपर 1 बाई 1 काम करेंगे। हमारे पास कोड आ रहा है भाई B2799 इंजन एमुलाइज़र सिस्टम माल फंक्शन। तो ये कह रहा है कि वायर हार्नेस है, कनेक्टर का मसला हो सकता है, ट्रांसपोंडर की ECU असेंबली का मसला हो सकता है जिसको ID कोड बॉक्स बोलते हैं, या ECM का मसला हो सकता है, ठीक है। ये हमने जो 2 वायर हैं IMO IMI, ये जो 2 वायर हैं ID कोड बॉक्स तक चेक करनी है कि आया कि इनके अंदर जो है कंटिन्यूटी आ रही है या नहीं आ रही है। अगर कंटिन्यूटी आ रही है तो फिर जो है हमने इसकी ये वाली वायर 11 नंबर वायर और 10 नंबर वायर, इन दोनों के अंदर पल्स चेक करना है कि वो 1 वोल्ट से 500 ms मिली सेकेंड जो है ना इसके अंदर ये आना चाहिए, ठीक है। ये एमुलाइज़र के अंदर ये एमुलाइज़र के वोल्ट है, ठीक है, पल्स आने चाहिए, ठीक है। ये इसका फिगर है। और उसके बाद जो दूसरी है उसके अंदर भी यही आनी चाहिए। ये जो 10 नंबर तार है ये हम चेक करेंगे, ये 10 और 11 नंबर तार। ये रिपेयर मैनुअल ये बता हमारा ECU जो है इस तरह का ये कनेक्टर है, इसकी ये आखिरी 2 पिन हैं, एक ये है और एक ये है, ठीक है। इनके अंदर हमने अगर इसके अंदर वोल्ट आ रहे होंगे तो फिर तो हमारा ID कोड बॉक्स क्लियर है। अगर वोल्ट नहीं आ रहे होंगे फिर हमारे ID कोड बॉक्स का मसला हो सकता है या वायरिंग का मसला हो सकता है। ये 2 चीज़ें हम चेक करेंगे। टर्मिनल IMO स्टक लो 2.4 वोल्ट और एक 12 वोल्ट, एक के ऊपर 12 वोल्ट आएंगे, एक के ऊपर 1 से 2 से 4 वोल्ट के दरमियान आएंगे, ठीक है। ये 2 चीज़ें चेक करनी है हमने इग्निशन ऑन पे। तो ये जो है 1 बाई 1 चीज़ें चेक करेंगे। और वायरिंग भी हम चेक करेंगे। वायरिंग क्योंकि हमारे ये 2 वायर हैं, ये ID कोड बॉक्स की, ठीक है, 12, 11 और 10 नंबर तार है, ठीक है। ये ID कोड बॉक्स की 10 और 11 नंबर तार है। ये 10 और 11 नंबर तार, पहला कनेक्टर ग्रे कलर का लगा हुआ होगा
उसके अंदर 12 और 13 नंबर तार के ऊपर कंटिन्यूटी आनी चाहिए। ये कनेक्टर तक चेक करनी है। अगर कनेक्टर तक ओके है तो फिर आगे आईडी कोड बॉक्स के अंदर चेक करनी है 12 और 13 नंबर तार। आईडी कोड बॉक्स जो है इसका वो भी बताएंगे कि किस जगह पे लगेगा। ये चीज़ें जो चेक करनी है। सबसे पहले हम कंप्यूटर का ये छोटा जो ग्रिप है, इसकी जो फर्स्ट नंबर वाली लाइन है छोटी, इसके ऊपर वोल्ट चेक करेंगे। एक के अंदर ऊपर 12 वोल्ट आनी चाहिए और एक के अंदर 2 वोल्ट लेस, इससे कम या ज़्यादा आने चाहिए, वो आने चाहिए ज़रूरी। तो ये पहली के अंदर लगाया है, तो ये आप चेक कर रहे हैं मैक्स जो 0.0 वोल्ट आ रहा है। और दूसरी को ऊपर हमने लगाया है, ये चेक करें, दूसरी के ऊपर लगा रहा है, उसके ऊपर भी 0.0 वोल्ट आ रहा है यार। तो इन दोनों के ऊपर जो है ना वोल्ट नहीं आ रहा है। तो वो हम चेक करेंगे कि किस वजह से नहीं आ रहा है, आया कि इसकी वायरिंग का मसला है या आईडी कोड बॉक्स का मसला है, तो उसका चेक करेंगे। ये देखें वाटर डिप है, ग्रिप के अंदर जो है ना दोनों वायर आती हैं, वायर कंप्यूटर से लेकर आईडी कोड बॉक्स तक। तो ये वाटर डिप है, आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए इसके अंदर भी जो है ना नीचे मेल के अंदर भी जो है वो पानी गया हुआ है। ये बॉक्स है जो है, ये बॉक्स है ग्रे कलर का ग्रिप है, इसके अंदर लगता है। ये बॉक्स अब हम जो है ओपन कर रहे हैं। बॉक्स के अंदर चेक करते हैं क्या है कि कोई जो मेल है उसकी कोई पेंशन रिवाज तो नहीं हुई, टूटी हुई तो नहीं है, क्योंकि पानी गया है उसकी वजह से डैमेज हो सकती है। ये हमारे 11 और 12 नंबर इस ग्रिप की तार है, तो ये हमारी 2 बन रही हैं। ये 9 तारें, 9 10 वाइट कलर की है और 11 नंबर और 12 और 13 नंबर तार है, ये ग्रे ग्रिप की। ये 2 कंटिन्यूटी बाहर तक हमने चेक करनी है। ये अगर कंटिन्यूटी उधर तक ओके है, फिर अगर इनका सिग्नल बॉडी ग्राउंड के साथ कहीं भी शॉर्ट होगा या इन दोनों का आपस में सिग्नल शॉर्ट होगा फिर भी ये कोड बनेगा। अगर बॉडी ग्राउंड के साथ शॉर्ट होगा फिर भी बनेगा। अगर बैटरी पॉजिटिव के साथ कहीं शॉर्ट होगा तो फिर भी ये 20-27-99 का कोड बन जाएगा। तो अगर इस ग्रिप के अंदर कोई नमी आ जाए तो उसकी वजह से भी अगर शार्टेज होगी, माइनर सी भी शार्टेज होगी, क्योंकि इसके अंदर माइनर से पल्स जा रहे हैं, अगर वो पल्स की भी शार्टेज होगी तो उसकी वजह से भी ये मसला आ सकता है। चेक कर सकते हैं कि ये पहली वायर के ऊपर हमने लगाया हुआ है PS100 और ये मैक्सिमम 0.1 वोल्ट बता रहा है। ये आप चेक कर सकते हैं, पहले जो डब्बा ये हो रहा है ये 1 वोल्ट बता रहा है, पहले हमारा 0 वोल्ट बता रहा था। तो ये हमने गाड़ी क्लियर की है तो ये 1 वोल्ट बता रहा है, 0.1 वोल्ट बता रहा है। और दूसरी जो वायर है उसके ऊपर हम चेक करते हैं जी, उसके अंदर जो है मैक्स 10.8 वोल्ट बता रहा है, दूसरी वायर के ऊपर आप चेक कर सकते हैं। तो मतलब कि अब आईडी कोड बॉक्स जो है इसको सिग्नल दे रहा है। तो अब गाड़ी हम चेक करते हैं क्या है कि स्टार्ट होती है या नहीं होती। चलो ये आप चेक कर सकते हैं गाड़ी स्टार्ट है। हाँ एक भेज दो, एक दो। ये गाड़ी जो है ना आप चेक कर सकते हैं, ये गाड़ी स्टार्ट है, स्टार्ट हालत में, ठीक है। ये स्टार्ट है, ये सामने। अब इसका मसला किस वजह से आया है? मसला ये आया कि अक्सर जो ये कस्टमर ने कहीं पहले स्क्रीन चेंज करवाई है, कुछ अर्सा पहले स्क्रीन चेंज करवाई है। स्क्रीन चेंज करवाने के बाद जो है वो गाड़ी वाश करवाई है, क्योंकि कस्टमर कहता है कि रात को गाड़ी मैंने वाश करवा के खड़ी की है और उसके बाद जो है गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम आना शुरू हो गई है। तो जब वाश करते हैं तो वाश वाले जो है पानी प्रॉपर इधर से प्रेशर के साथ मारते हैं, ठीक है। पानी जब मारते हैं तो स्क्रीन तो नहीं डली हुई है,
और स्क्रीन नई डली हुई है, तो ये आप चेक कर सकते हैं। ये ऊपर से ये चेक कर सकते हैं। ये मट्टी आई हुई है, ये देखें, ये मट्टी आई हुई है और स्क्रीन के ऊपर मट्टी नहीं आई हुई, इधर भी मट्टी नहीं आई हुई, सिर्फ इस कोने के अंदर से मट्टी आई हुई है। ये देखें, ये मट्टी आई हुई है और कहीं कोने से मट्टी आप पूरी स्क्रीन के अंदर चेक कर सकते हैं, कोई भी मट्टी नहीं आई हुई। तो इस साइड पे मट्टी क्यों आई है? ये मट्टी मैं साफ़ कर रहा हूँ, ये मैंने साफ़ कर दी है, लेकिन ये मट्टी आई है, अभी साफ़ हो गई है। अब मट्टी जब जिसने स्क्रीन चेंज किया है तो उसने जो है इधर प्रॉपर सिलिकॉन नहीं डाली। ये आप चेक कर सकते हैं, मैं आपके सामने ये वायर जो है ये घुसा रहा हूँ। ये वायर जा रही है, बिल्कुल जा रही है, ठीक है। ये पूरा इधर से लेके इधर तक जो है ना, ये स्क्रीन खाली है, इधर से लेकर इधर तक स्क्रीन जो है खाली है, इधर सिलिकॉन नहीं भरी हुई और ये वायर पूरी अंदर चली गई है। अब दूसरी साइड से मैं चेक करवाता हूँ क्या है कि वायर बाहर निकली है, ये नहीं निकली। ये सामने चेक कर सकते हैं, ये वायर निकल आई है, ये आराम से, ये आराम सुकून से जो है ये वायर घूम रही है। ये देखें, ये ऊपर चेक कर दें, ये घूम रही है। इतना जो है वो स्क्रीन का गैप, स्क्रीन के अंदर जो सिलिकॉन लगी हुई नहीं है, पूरा गैप है, जिसकी वजह से इधर से वॉश करवाते वक्त जो है पावर से पानी लगाते हैं, पानी लगाने की वजह से उस ग्रिप के अंदर पानी गया है, पानी की वजह से वो निमी आई है, निमी की वजह से वो जो है उसकी जो है एनालाइज़र की जो दोनों वायर हैं उनकी जो है आपस में शार्टेज हुई है। शार्टेज की वजह से 2799 का कोड बन गया है। तो ये हमने माशाल्लाह अब गाड़ी क्लियर कर दी है, इसको प्रॉपर कनेक्टर को जो है क्लीन कर दिया, इस कनेक्टर को ग्रे कलर के कनेक्टर को क्लीन कर दिया। क्लीन करने के बाद गाड़ी हमारी माशाल्लाह ओके हो गई है। जो भी दोस्त मेरी वीडियो देख रहे हैं, दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक्स करें, बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो जो है आप दोस्तों तक पहुंच सकें। ये हम वायर बाहर निकालें, ठीक है, बाहर आ गई है और हम इधर जो है कपड़ा लगाएंगे सफाई करके और इसकी इधर सिलिकॉन की भराई करेंगे।